हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। आज की वीडियो में हम देखेंगे डोमेस्टिक एनिमल्स नेम। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। बच्चों, ये है रैबिट। रैबिट को हिंदी में खरगोश कहते हैं। खरगोश अपने लंबे कानों से दूर की आवाज़ सुन लेते हैं और बहुत तेज़ दौड़ते हैं। बच्चों, ये है डॉग। डॉग को हिंदी में कुत्ता कहते हैं। कुत्ते इंसानों की भावनाएं समझते हैं और अपने मालिक की रक्षा करना पसंद करते हैं। बच्चों, ये है कैट। कैट को हिंदी में बिल्ली कहते हैं। बिल्लियां बहुत शांत चलती हैं और अंधेरे में भी साफ साफ देख सकती हैं। बच्चों, ये है पैरट। पैरट को हिंदी में तोता कहते हैं। तोते इंसानों की आवाज़ कॉपी कर सकते हैं और रंग बिरंगे पंखों के कारण बच्चों को पसंद आते हैं। बच्चों, ये है फिश। फिश को हिंदी में मछली कहते हैं। मछलियाँ पानी में रहते हुए बिना आवाज़ किए तैरती हैं और बहुत शांत पालतू होती हैं। बच्चों, ये है टर्टल। टर्टल को हिंदी में कछुआ कहते हैं। कछुए बहुत धीरे चलते हैं लेकिन बहुत लंबा जीवन जी सकते हैं और शांत स्वभाव रखते हैं। बच्चों, ये है हैमस्टर। इसको हिंदी में हैमस्टर कहते हैं। हैमस्टर छोटे प्यारे होते हैं और अपने गालों में खाना जमा करके रखते हैं। बच्चों, ये है गिनी पिग। इसको हिंदी में गिनी पिग कहते हैं। गिनी पिग खुशी में प्यारी सी सीटी जैसी आवाज़ निकालते हैं जिससे बच्चे बहुत खुश होते हैं। बच्चों, ये है लव बर्ड्स। इसको हिंदी में लव बर्ड्स कहते हैं। लव बर्ड्स जोड़ी में रहना पसंद करते हैं और रंगीन पंखों से बहुत आकर्षक दिखते हैं। बच्चों, ये है पीजन। पीजन को हिंदी में कबूतर कहते हैं। कबूतर अपना घर बहुत अच्छी तरह पहचानते हैं और काफ़ी दूर से वापस लौट आते हैं। बच्चों, ये है गौट। गौट को हिंदी में बकरी कहते हैं। बकरी बच्चों से जल्दी दोस्ती कर लेती है और हरी घास खाना बहुत पसंद करती है। बच्चों, ये है काऊ। काऊ को हिंदी में गाय कहते हैं। गाय शांत स्वभाव की होती है और बच्चे की सुरक्षा बहुत ध्यान से करती है। बच्चों, ये है डक। डक को हिंदी में बतख कहते हैं। बतख के पंजे जालीदार होते हैं जिससे वे पानी में तेजी से तैर पाती हैं। बच्चों, ये है हैन। हैन को हिंदी में मुर्गी कहते हैं। मुर्गी रोज़ अंडे देती है और अपने चूज़ों को हमेशा पंखों के नीचे सुरक्षित रखती है। बच्चों, ये है हॉर्स। हॉर्स को हिंदी में घोड़ा कहते हैं। घोड़े इंसानों की आवाज़ पहचानते हैं और तेज़ दौड़ने में बहुत माहिर होते हैं। बच्चों, ये है शिप। शिप को हिंदी में भेड़ कहते हैं। भेड़ सफ़ेद नरम ऊन देती हैं और अपने झुंड के साथ रहना पसंद करती हैं। बच्चों, ये है बफेलो। बफेलो को हिंदी में भैंस कहते हैं। भैंस काले शरीर वाली होती है और गर्मी से बचने के लिए पानी में रहना पसंद करती है। बच्चों, ये है ब्रजीगर। इसको हिंदी में ब्रजीगर कहते हैं। ब्रजीगर छोटे, रंगीन और बोलने की कोशिश करने वाले पक्षी होते हैं जिन्हें बच्चे बहुत पसंद करते हैं। बच्चों, ये है स्क्वायरल। स्क्वायरल को हिंदी में गिलहरी कहते हैं। गिलहरी पेड़ों पर तेज़ी से दौड़ती है और अपने गालों में खाना छिपाकर रखती है। बच्चों, ये है कॉक। कॉक को हिंदी में मुर्गा कहते हैं। मुर्गा सुबह तेज़ बांग लगाकर सबको जगाता है और अपने पूरे झुंड की रक्षा करता है।
तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।